Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. देखो मैं अपने डंपर में कितनी तेजी से रेत भर रहा हूँ। चलो अब इसे खाली कर आते हैं। चलो अब इस रेत को यहाँ पर खाली कर देते हैं। एक बार फिर से इस डंपर में हम रेत भरते हैं।